لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء سيدنا ونبينا وشفيعنا وسندنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون آمنت بالله صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سرو پہ رے تیرے جی سے
ਰਿਵਾਇਤ ਨੇ ਔਰ ਆਪ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ
حالت وجد دے وچ ایک خاص کیفیت ہوتی ہے اس دے وچ اللہ تعالیٰ دی طرفوں یہ کلمات جڑے نے وہ نکلے نے جنہاں نوں اسی چھل کاف کہنے ہاں بڑے خوبصورت کلمات نے اور انہاں وچ اللہ تعالیٰ دی بہت زیادہ تعریف کیتی گئی کفا کا ربو کا کم یکفی کا واقفتن کس کاف ہوا کا کمینا کانا من لاکا کی تکر کرن تکمل کری فی کا بدی تحقی مشک شکتن کا لک لکی لاکو کی کفا کا مامی کفا کل کافی پر باتا ہو یا کو کبن کانا یح کی کو کبل فلا کی یاد کرنا تھوڑا مشکل ہوتا ہے لیکن جب انسان کوشش کرتا ہے تو کچھ بھی ہونے واسطے مشکل نہیں لیکن انہوں نے پڑھن کے نال اللہ تعالیٰ دی جڑی خاص رحمت ہے انسان مل جاتی ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا الیس اللہ بکافی عبدا کیا میں اپنے بندیاں واسطے کافی نہیں ہاں تو جدو بندہ یہ کہہ دیتا ہے کہ میرا اللہ میرے واسطے کافی ہے تو پھر اللہ ان کے واسطے کافی ہو جاتا ہے تو یہ بھی حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی تعلیمات دے وچوں ہے کہ اسی انہاں نوں پڑھیے اور تسی انہاں دا ترجمہ پڑھو کفا کا ربو کا کم یکفی کا واقفہ تن انہاں کی ترجمہ ہے کہ کیا تیرا رب تینوں کافی نہیں ہے اور کدو تیرے رب نے تینوں چھڈیا ہے تیری کفایت نہیں کیتی اب آگے پڑھتے جاواں گے تو ترجمے دے وچ خالص توحید ہے اور اے ایسے کلمات نے اے ایسا وظیفہ کہہ لو عمل کہہ لو کہ جڑا جو حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہ منن والے نے وہ بھی کرتے ہیں یعنی جڑے اپنے نے اپنے تو پڑھتے ہیں جڑے غیر نے وہ بھی انہوں پڑھتے ہیں انہاں دنوں وچ انہاں کلمات نو پڑھنا ایسی بہت زیادہ برکات حاصل ہوئی ہے اس علاوہ یا شیخ عبد القادر جیلانی شیئا للہ یہ بڑا خاص وظیفہ ہے مختصر ہے اس کو بھی دعا غوثیہ آکھا جاتا ہے ایک اور بھی دعا غوثیہ ہے میں تمہیں بھی پیش کراں گا اس کو بھی دعا غوثیہ آکھا جاتا ہے یا شیخ عبد القادر جیلانی شیئا للہ اسی بطور اس کو پڑھا جاتا ہے بڑی اسی پڑھائی کی جاتی ہے لیکن یہ کسی بندے سے کتنی بڑی مشکل کیوں نہ آ جائے اور وہ چاہے کہ میری یہ پریشانی ختم ہو جائے میری حاجت پوری ہو جائے مشکل آسان ہو جائے حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے نام دے نال اس نو پڑھے انشاءاللہ ایک ہی رات دے وچ یہ پڑھائی کرن دے نال انسان دی پریشانی دور ہو جاتی ہے اگر اس کو اپنے عمل دے وچ لیانا ہوئے تو روزانہ 1100 مرتبہ جڑے پہلے 11 دن ہیں انہاں وچ اس نو پڑھ لو اور اس بعد اگر صرف 11 مرتبہ پڑھتے رہو کدے کوئی خاص مقصد آوے تو اس کو پڑھو انشاءاللہ فوراً اللہ تعالیٰ دی مدد آ جاتی ہے اور جی 11ویں دی رات ہے آن والی ہے اگر پہلے دنوں میں نہیں پڑھ سکتے تو صرف اس رات میں اس کو پڑھ لیا جائے تو پھر بھی اللہ تعالیٰ دی مدد حاصل ہو جاتی ہے دعا غوثیہ حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے کولوں منسوب ہے اور اس کے بارے روایت ہے کہ اے دعا آپ نو آپ دی والدہ محترمہ نے تعلیم فرمائی جدو آپ تعلیم حاصل کرن دے واسطے گھروں نکلے نے جدو آپ نے علم دین حاصل کرن دے واسطے گھر دے وچوں نکلے نے تعلیم حاصل کرن واسطے جا رہے ہیں تو آپ دی ماں نے آپ نو اے دعا پڑھائی اور آپ فرماندے نے اس دعا دی برکت دے نال مینوں ابتدا دے وچ جتنے بھی کشف کرامات مقام اور مرتبہ ملا ہے وہ اس دعا کی برکت کے نال ملا ہے اور میرے جڑی دعا ہے خصوصاً جو دعا غوثیہ ہے اس کے بارے کہ جدو آپ ضعیف العمر ہو گئے سن جوانی انسان جو پڑھائی کرتا ہے وہ بڑھاپے میں نہیں ہو سکتی طبیعت بھی کمزور ہو جاتی ہے ٹائمنگ مصروفیات بھی ہوتی ہیں اور اس کے علاوہ انسان جس وقت محبت ہو جاتا ہے تو پڑھائی کم ہو جاتی ہے تو آپ نے دیگر جو وظائف نے وہ ترک کر دیتے ہیں لیکن یہ جڑی دعا ہے اس نو دعا غوثیہ بھی آکھا جاتا ہے دعا کافی بھی آکھا جاتا ہے دعا کتب بھی آکھا جاتا ہے تو آپ نے اس وقت بھی اس نو نہیں چھوڑیا آپ بلکہ ہمیشہ آپ اس نو پڑھتے رہے ہیں اللہ الکافی کسنت الکافی وجدت الکافی لکل الکافی
कफानी अल काफी व कफल काफी व नेमल काफी व लिल्लाहिल हम्द। जेड़े बंदे साढ़े ते इतराज़ करते हैं भी ये सुन्नी अल्लाह नू नहीं पढ़ते, उन्होंने हुज़ूर गौस पाक दी दुआवां पढ़ के सुनाया करो कि असी जेड़े पीर नू मनदे हाँ वह पीर रब नू किन्ना मनता है, लेकिन कि क्योंकि असी वो तालीमात लईआं ही नहीं हुज़ूर गौस पाक दे कोलों जिहड़ी आप दे के आए असी उन्होंने पढ़े ही नहीं, गौर ही नहीं किया, फिर सानू पता ही नहीं कि हुज़ूर गौस पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सानू पढ़ा के की गए। इहदा की तर्जमा है कि अल्लाह मेरे वास्ते काफ़ी है और मैं कसद कर लिया है उस ज़ात का जो मेरे वास्ते काफ़ी है और मैं उस ज़ात को पा लिया है जो मेरे वास्ते काफ़ी है और उस बेहतरीन मेरे वास्ते किफ़ायत करने वाला कोई नहीं है, सब तो बेहतरीन किफ़ायत करने वाला अल्लाह है। वलिल्लाहिल हम्द और तमाम तारीफ़ अल्लाह ताला दे वास्ते हैं। एक तालीमात ने हुज़ूर गौस पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दियाँ और इन्हां दुआवां दियाँ बड़ियाँ बरकतां ने, तो इस दुआ को रोज़ाना 1100 वारी जिहड़ा बंदा पढ़ लवे कम अज़ कम, वैसे तो अगर 11,000 मरतबा रोज़ाना इसको पढ़िया जाए 11 दिन तक फिर कमाल है, लेकिन 1100 मरतबा पढ़ दो, अगर कोई इन्ना भी नहीं पढ़ सकता तो सिर्फ 111 मरतबा इसको पढ़ता रहे जिंदगी भर अपना मामूल बना लें, अगर 111 वारी भी नहीं पढ़ सकता तो हर नवाब सुबाद 5 वारी पढ़ दे, अवल आप दुरूद शरीफ पढ़े तो फिर भी इसकी जी बरकत ने वो सानू हासिल होती रहनी ने। तो एक चीज़ा इस महीने की निस्बत के नाल सामने अर्ज कीतियां ने और इन्हों का साढ़े मौजूद नाल तअल्लुक है कि वह तालीमात ने जिहड़ियां हुज़ूर गौस पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सानू सिखा के गए ने और सानू दे के गए ने। हुज़ूर गौस पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दी सीरत असीं सुनते रहने पढ़ते भी रहने, लेकिन साड़ी असर अक्सर कोशिश ही होती है कि असी करामत सुनीए करामत सुनाइए, लेकिन असल जो मंजिल है जो मकाम है वो करामत नहीं होता, असल होता है कि उन्होंने सानू की सिखाया है साढ़े वास्ते की छोड़ के गए ने और सानू की कह के गए ने कि जिस नाल असी कामयाब हो जाइए। अल्लाह ताला ने 1,24,000 कम बेश अंबिया कराम अलैहिस्सलाम इस जहान में इंसानियत की रहनुमाई के वास्ते मबऊस फरमाया है, हर नबी नू अल्लाह ताला ने कोई ना कोई कमाल कोई ना कोई मौजज़ा कोई ना कोई किताब या सहीफा अता फरमाया है और उस वक्त के लोगों के मुताबिक उन्होंने सोच के मुताबिक हर नबी नू अल्लाह ताला ने वो चीज़ा अता फरमाइया कि जिन्हां दे नाल वो लोग मजबूर हो जान इस गल नू मन्नण दे के वाकई ये साडे वर्गा आम नहीं है बल्कि ये कोई खास है और अगर ये खास है तो फिर जिहड़ा पैगाम दे रहा है वो भी खास है। दुराके आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप अल्लाह ताला ने ये अजमत व शान अता फरमाई कि दीगर अंबिया कराम अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए ने तो अल्लाह ने उन्होंने मौजज़ात अता फरमाए ने, लेकिन जो हुजूर आए ने तो अल्लाह ताला ने अपने हबीब को सरापा मौजज़ा बना के भेजा है। दुराके आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर अदा मौजज़ा है, आप बोलते ने वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयू युहा, वो भी मौजज़ा है। अगर हुजूर आप सुनते ने तो आपका सुनना भी मौजज़ा है, अगर आप देखते ने तो हुजूर का वेखण भी मौजज़ा है, आप पकड़ते ने वो भी मौजज़ा है, चलते ने वो भी मौजज़ा है, हुजूर की हर हर अदा मौजज़ा है। अल्लाह ताला ने आप को सरापा मौजज़ा बना के भेजा, लेकिन मौजज़ात अदा करने का मकसद ये सी कि लोग जान लैन कि मेरे हबीब की शान कितनी बुलंद है। दुराके आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जितने मौजज़े जाहिर हुए ने इतने किसी नबी को मौजज़ात का इजहार नहीं होया, अल्लाह ताला ने अपने महबूब अलैहिस्सलाम को ये शान अता फरमाई है जेड़ा बंदा आया है जदों उन्हें आख्या जो उन्हें आख्या है वही मौजज़ा दिखाया, यानी कोई आ गया जो किसी आख्या जी मेरे हाथे दसो की है
आपने फरमाया मैं दसा कि खुद दसे, तो हुजूर ने इशारा फरमाया उसने पढ़िया अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन रसूलुल्लाह। हुजूर की शान है, आका ने सलाम की बात है, एक बंदा आ गया उसने आख्या कि हुजूर तुसी आखो जरा फलाना बरामद है वह चल के तुहाडे कोल आवे फिर आके सलाम करे। फरमाया तू मैनू कहना है तू जा मेरा पैगाम दे ना चल के आके तो मैनू रसूल ना आखी। क्या है जाके आख्या तेन हजूर बुला दे मैंने चल के आया है जो तो आ गया कहना हजूर ने आ तो वापस जाए आने मैं चला जा फिर उसे चला गया। एक बंदा आया उसने कहा कि हजूर गल ता है कि चढ़ते दो टुकड़े हो जाए आपने इशारा फरमाया दो टुकड़े हो गया। अल्लाह ने अपने महबूब में शान अता फरमाई है कि मौजे में इंतजार नहीं है, जेड़ा आया है जो सवाल किया है जो मुतालबा किया है उसका मुतालबा फौरन पूरा किया है। जंग हो रही है एक बंदे की तलवार टुट गई है कहता हजूर मेरी तलवार टुट गई है आपके हाथ से टहनी है आपने फरमाया लै फड़ जा टहनी फड़ के गया जो जंग लड़न लग्या जो तलवार है। एक बंदे की टांग टुट गई है जंग के दौरान लड़न करता हजूर मेरी टांग टुट गई है आपने हाथ रखा टंग ठीक हो गई। इन्ह ने अपने महबूब को शान अता फरमाई है लेकिन जो हजूर इस जहान तो तशरीफ ले गए ने तो आपने ये नहीं फरमाया कि मैं थोड़े वास्ते इन्ने मौजे छोड़ के जा रहा हाँ बल्कि फरमाया इतनी तारे को फी को साकर लैन कि मैं थोड़े वास्ते दो अजीम चीज़ा छोड़ के जा रहा हाँ अगर तुम इन जुड़े रहोगे तो फिर तुम मेरे नाल आके मुलाकात करोगे। और फरमाया मेरी आल है और वो कुरान है तो मेरी आल के नाल मुहब्बत करदा रहना है और मेरे कुरान को पढ़दा रहना है। राका अलैहिस्सलाम के तमाम मौजज़ात के विचों सब तो बड़ा जिहड़ा मौजज़ा है वो कुरान पाक है। अर्ज करन का मकसद यह है मौजज़ा होवे करामत होवे इन्हां दा ताल्लुक इस चीज़ के नाल होंदा है ये इजहार होंदा है कि अल्लाह ने इस बड़ी अज़मत व शान अता की बल्कि उलमा ने एक मिसाल दी है वो फरमाते ने कि रोड से असं अक्सर वेखने जिस वक्त गाड़ी चलती भी हो तो तुसा वेखते हो कि उस दे नाल हवा होती है उस दे नाल चीज़ा उड़दियां ने उस दे नाल जिथू गाड़ी कोई भी गुजरे हर गाड़ी का अपना एक तलक है तरीका है कार है लेकिन जो गुजरती है तो कुछ ना कुछ उत्ते असर होता है और वो छोड़ के जाती है। तो अब तो गाड़ी का मकसद तो नहीं होता वो तो अपनी मर्जी से जा रही है। तो फरमाते ने जेडे अल्लाह के खास बंदे ने वो जिस वक्त गुजरते ने ये जेडी करामत ने या मौजे ने एदा उन्हां दी शान का थोड़ा जा असर होता है कि जिथों वो गुजरते ने उन्हां दे असरात उन्हां दी शान अजमत का असरात उत्थे बाकी रहते ने। हकीकत तो वह शान होंगी जी अल्लाह ने उन्हां नूं खुद अता फरमाई होती है। हुज़ूर गौस पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अल्लाह तआला दे खास बंदियां विचों ने जिन्हां नूं अल्लाह ने वो शान अता की जिन्हां ने आका अलैहिस्सलाम की उम्मत की रहनुमाई फरमाई उन्हां नूं आका अलैहिस्सलाम की तालीमात दे गुण आगाह फरमाया और दीन इस्लाम की खिदमत की। आका दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने दी शान है फरमाया इन्नल्लाहा या बासो लिहाजे उम्मते अला रक्से मियां ने साना ने मैं युजद्दिदु लहा दीनहा। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया ये जेड़ी मेरी उम्मत है इहदे वास्ते अल्लाह ताला हर साल तो बाद एक ऐसा आदमी भेजेगा जेड़ा अल्लाह ताला दे दीन नू लोगां दे वास्ते ताज़ा कर देवेगा क्योंकि अंबिया और रसूल का सिलसिला तो आका ने सलाम से आके खत्म हो गया आप खातम नबीयीन ने अल्लाह ने खत्मे नबूवत का ताज आप पहनाया अब आप तो बाद लोगों की रहनुमाई करन दे वास्ते अल्लाह ताला ने जिन्हां लोगों नू चुनिया है वो अल्लाह ताला दे खास बंदे ने औलिया ने और उलमाए हक ने। तो आका ने सलाम ने फरमाया अल्लाह ताला साढ़े बाद मेरी उम्मत
ਦੀ ਰਹਿਨਮਾਈ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਇਸ ਉਮਤ ਦੀ ਫਰਮਾਇਆ ਲਿਹਾਜ਼ੇ ਉਮਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਉਮਤ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਹਰ ਸਾਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਮੁਜੱਦਦ ਭੇਜੇਗਾ। ਇਹ ਲਫ਼ਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਿਆ ਹੋਣਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਮੁਜੱਦਦ। ਤੋ ਜਿਹੜੇ ਮੁਜੱਦਦ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਇਹ 100 ਸਾਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਮੁਜੱਦਦ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਦੀਨ ਨੂੰ ਤਾਜ਼ਗੀ ਅਦਾ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਔਰ ਉਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਸਲਾਮ ਨੇ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਉਸ ਨੂੰ ਭੇਜਦਾ ਹੈ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਆਪਣੇ ਮਹਬੂਬ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਸਲਾਮ ਦੀ ਉਮਤ ਦੀ ਰਹਿਨਮਾਈ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਹਿਦਾਇਤ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦੀਨ ਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਦੇ ਵਾਸਤੇ। ਤੁਸੀਂ ਵੇਖੋ ਕੋਈ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ, ਕੋਈ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਚੱਲ ਸਕਦੀ ਹੈ? ਹਰ ਸਾਲ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਇੱਕ ਮੁੱਦਤ ਹੈ, ਇੱਕ ਵਾਰੰਟੀ ਹੈ, ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਵੀ ਇੱਕ ਵਾਰੰਟੀ ਹੈ। ਔਰ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜ਼ਮਾਨਾ ਬਦਲ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਲੋਕ ਬਦਲ ਰਹੇ ਨੇ, ਸਾਇੰਸ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਤਰੱਕੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਤੋ ਵੈਸੇ ਵੈਸੇ ਹੀ ਜਿਹੜੇ ਮਸਾਇਲ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਵੱਧ ਰਹੇ ਨੇ। ਅਬ 100 ਸਾਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤਕਰੀਬਨ ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਲੋਕ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕੁਝ ਚੰਦ ਹੀ ਹੋਣਗੇ, ਵਗਰਨਾ ਸਾਰੇ ਚਲੇ ਜਾਣਗੇ। ਅਬ ਜਿਹੜੀ ਸਮਝ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਹੈ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ 'ਚ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਆਉਣੀ, ਉਹਨਾਂ ਤੱਕ ਦੀਨ ਕੈਸੇ ਪਹੁੰਚਾਇਆ ਜਾਏਗਾ? ਤੋ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਫਿਰ ਇਹ ਕਿ ਅੱਜ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮਸਾਇਲ ਔਰ ਨੇ। ਅੱਜ ਤੋਂ 50 ਸਾਲ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖੋ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਹੂਲਤਾਂ ਅੱਜ ਹੈਨ ਉਹ ਹੈਗੀਆਂ ਸਨ, 20 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਨਹੀਂ ਸਨ। ਅਬ ਜਿਹੜੇ ਪਹਿਲੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਮਸਾਇਲ ਸਨ ਉਹ ਔਰ ਸਨ, ਸਾਡੇ ਮਸਾਇਲ ਔਰ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਹੋਰ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਉਣਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਸਾਇਲ ਔਰ ਹੋਣੇ ਨੇ। ਤੋ ਹੱਲ ਕਿੰਨੇ ਕਰਨੇ ਨੇ? ਅੱਲਾਹ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਕਰਨੇ ਨੇ। ਤੋ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਆਪਣੇ ਮਹਬੂਬ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਸਲਾਮ ਦੀ ਉਮਤ ਨੂੰ ਇਹ ਖਸੂਸੀਅਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾਈ ਹੈ ਕਿ ਫਰਮਾਇਆ ਹਰ ਸਾਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਸ ਉਮਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਮੁਜੱਦਦ ਆਏਗਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦੀਨ ਨੂੰ ਫਿਰ ਤਾਜ਼ਾ ਕਰ ਦੇਵੇਗਾ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਦੀਨ ਪਹੁੰਚਾਵੇਗਾ ਜਿਹੜਾ ਅਸਲ ਦੀਨ ਹੋਏਗਾ। ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਅਜ਼ੀਮ ਲੋਕਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਹਜ਼ੂਰ ਸ਼ੇਖ ਅਬਦੁਲ ਕਾਦਰ ਜਿਲਾਨੀ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹੂ ਆਪਦੀ ਜ਼ਾਤੇ ਬਾਬਰਕਾਤ ਹੈ। ਆਪਦੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਅਲਕਾਬ ਵੀ ਹੈ, ਮੁਹੀਉਦੀਨ ਵੀ ਆਪ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਮਾਹੂਬੇ ਸੁਬਾਨੀ, ਗੌਸ ਸਾਕਲ ਹੈ, ਗੌਸ ਲਾਜ਼ਮ। ਲੇਕਿਨ ਆਪ ਨੇ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਸਲਾਮ ਦੇ ਦੀਨ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਫਰਮਾਈ ਹੈ। ਤੋ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕੀਤਾ ਵਲੀ ਦੀ ਪਹਿਚਾਣ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਕਿ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਕਰਾਮਤਾਂ ਕਿਤਨੀਆਂ ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੋਈਆਂ ਨੇ, ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਵੱਡੀ ਕਰਾਮਤ ਵਿਖਾਵੇਗਾ ਉਹ ਵੱਡਾ ਵਲੀ ਹੋਏਗਾ, ਜਿਹੜਾ ਛੋਟੀ ਵਿਖਾਵੇਗਾ ਉਹ ਛੋਟਾ ਹੋਏਗਾ। ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਕਰਾਮਤ ਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਨਾ ਹੋਵੇ ਫਿਰ ਬੰਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਇਹ ਦਾ ਕੀ ਹੈ ਅਤੇ ਕੀ ਨਹੀਂ। ਮਿਆਰ ਕਿਆ ਹੈ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਹਿਚਾਨਣ ਦਾ? ਵਲਾਇਤ ਪਹਿਚਾਨਣ ਦਾ ਮਿਆਰ ਕਿਆ ਹੈ? ਕਰਾਮਤ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਹ ਇਸਤਕਾਮਤ ਹੈ। ਵਲਾਇਤ ਪਹਿਚਾਨਣ ਦਾ ਜੋ ਮਿਆਰ ਹੈ ਉਹ ਕਰਾਮਤ ਨਹੀਂ ਰੱਖਣਾ, ਉਹ ਇਸਤਕਾਮਤ ਹੈ। ਔਰ ਫਰਮਾਇਆ ਗਿਆ ਅਲ ਇਸਤਕਾਮਤ ਫੌਕ ਅਲ ਕਰਾਮਤ, ਇਸਤਕਾਮਤ ਕਰਾਮਤ ਦੇ ਨਾਲੋਂ ਬੜੀ ਹੈ। ਇਸਤਕਾਮਤ ਕਿਆ ਹੈ ਕਿ ਬੰਦਾ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀਨੇ ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਗੁਜ਼ਾਰ ਦੇਵੇ, ਉਹਦਾ ਉੱਠਣਾ, ਉਹਦਾ ਬੈਠਣਾ, ਉਹਦਾ ਚੱਲਣਾ, ਉਹਦਾ ਫਿਰਨਾ, ਉਹਦਾ ਬੋਲਣਾ, ਉਹ ਸਾਰਾ ਦਾ ਸਾਰਾ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਸਲਾਮ ਦੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਹੋਵੇ, ਸੁਨਤ ਔਰ ਸ਼ਰੀਅਤ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਹੋਵੇ। ਕੋਈ ਵੀ ਉਹਦਾ ਅਮਲ ਸ਼ਰੀਅਤ ਔਰ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਸਲਾਮ ਦੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਉਹ ਬੰਦਾ ਮੁਸਤਕੀਮ ਹੈ, ਯਾਨੀ ਉਹ ਸਿੱਧੇ ਰਸਤੇ 'ਤੇ ਚੱਲਣ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਉਸ ਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਇਸਤਕਾਮਤ ਅਦਾ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਔਰ ਹਜ਼ਰਤ ਦਾਦਾ ਗੰਜ ਬਖਸ਼ ਅਲੀ ਹਜਵੇਰੀ ਰਹਿਮਤੁਲਾ ਅਲੈਹ ਆਪ ਨੇ ਜੋ ਯਹਾਂ ਤੱਕ ਫਰਮਾਇਆ, ਅਗਰ ਤੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਹਵਾ ਵਿੱਚ ਉੱਡੇ ਜਾਂ ਉਹ ਬਾਰਿਸ਼ ਬਰਸਾ ਦੇਵੇ ਜਾਂ ਉਹ ਮੁਰਦਾ ਜ਼ਿੰਦਾ ਕਰ ਦੇਵੇ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਦਾ ਕੰਮ ਸ਼ਰੀਅਤ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਉਹਦੇ ਆਮਾਲ ਸ਼ਰੀਅਤ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਨਾ ਹੋਣ, ਉਹ ਆਖੇ ਮੈਂ ਬਲੀ ਹਾਂ, ਉਹਨੂੰ ਬਲੀ ਨਾ ਮੰਨੀ, ਉਹ ਜਾਦੂਗਰ ਹੈ, ਬਲੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਜੇ ਅਗਰ ਬਲੀ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਸਾਰੇ ਤਰੀਕੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਹੋਣੇ ਸਨ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਲੀ ਦਾ ਮਾਇਨਾ ਕਿਆ ਹੈ? ਦੋਸਤ। ਜਿਹੜਾ ਦੋਸਤ ਹੋਵੇ ਉਹ ਆਪਣੇ ਦੋਸਤ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ। ਦੋਸਤੀ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾ
करीना है वो यही है कि दोस्त की मुखालफत ना की जाए। अगर दो दोस्त ने और एक दूए के मुखालफ हो तो उन्होंने कोई दोस्त आखेगा? जिहड़ा बंदा अल्लाह का दोस्त हो, अल्लाह के रसूल का दोस्त हो, फिर वह अल्लाह के अल्लाह के रसूल की मुखालफत किवें कर सकता है? जिहड़ा आखे भी मैं दोस्त हाँ फिर करे भी मुखालफत, फिर झूठा है। इस वास्ते फरमाया जो इस्तकामत है वो करामत को भी ऊपर है। और ये पुराने पाक का मज़मून है। हल्के कायनात ने इरशाद फरमाया इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाहु सुम्मा इस्तकामू ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइकतु अल्ला तख़ाफ़ू वला तहज़नू वबशिरू बिल जन्नतिल लज़ी कुंतुम तूअदून। वो लोग जिन्होंने आख्या कि अल्लाह साडा रब है और फिर उसके ऊपर साबित कदम हो गए, इस्तकामत इख्तियार कर ली, तो फिर उन्होंने ना कोई खौफ होता है ना उन्होंने कोई गम होता है। ये लोग ने जिन्होंने अल्लाह जन्नत अदा करता है और हमेशा जन्नत में रहन गए और फरमाया दुनिया से रह के फरिश्ते उन्होंने बारगाह में हाजिर होते हैं और उन्होंने आके कहते हैं अल्लाह वाले तुम परेशान ना हो, अल्लाह तख़ाफ़ू वला तहज़नू, ना खौफ करना है ना गम करना है, बल्कि अभी तुम खुशखबरी देने उस जन्नत की जिंदा अल्लाह ने गढ़ दाल वादा किया है। नहनु औलियाउकुम फिल हयात दुनिया व फिल आखिरा। वो कहते हैं असी तेरे दोस्त हाँ दुनिया के भी और आखिरत भी। तो जिन्हों फरिश्ते आके आखन भी असी तेरे दोस्त हाँ असी तेरे साथी हाँ और अल्लाह का बंदा खास हो अल्लाह का पैगाम उनके कोल आवे तो फिर ये बुलंद मकाम है या कोई छोटिया छोटिया चीजा जाहिर कर देना बुलंद मकाम है। साढ़े पीर मुर्शिद ने सैयद शेर मुहम्मद गिलानी कादरी रहमतुल्लाह अलैह उन्हों का वाकया कि वो अपने साथियों के नाल जा रहे हैं और कुतुबियत के मकाम के फायज सन दरिया के किनारे से आए और कश्ती का इंतजार कर रहे हैं, कश्ती दूसरी साइड से गई हुई है और आप इधर इंतजार पे करते हैं। एक आदमी आया और उसने दरिया के ऊपर मुसल्ला रखा और दरिया क्रॉस कर गया बगैर कश्ती को। हम जो आपके मुरीद ने तो वेहते पे ने थोड़ी देर तो चुप रहा है फिर आते हजूर तो भी अल्लाह ने बड़ी शान अदा की थी। तो अगर ये बंदा क्रॉस कर सकता है तो आप नहीं क्रॉस कर सकते। आपने फरमाया भी कश्ती से क्रॉस करने का एक रुपया लगता है तो मैं एक रुपये पीछे अल्लाह की अदा करता एड्डी वड्डी नेमत में इस्तेमाल कर रुपये की भी औकात है कि मैं एक रुपये वास्ते इन्नी वड्डी करामत का इजहार करा इन्ना वड्डा भी कहाँ रुपये के जिसे रुपये नाल काम हो जाना है उसे मैं करामत भी खाने की जरूरत नहीं है। साडा मकसद होंगे कि हर जगह से करामत ही जहर हो तो अगर बगैर करामत भी काम सीधा हो जाए तो करामत जरूर जहर करनी है। यह होंगे कि असा तरीका वेखना है कि जरा सही और दुरुस्त है उसनों अपनाइए ताकि असं अपनी मंजिल तक पहुँच जाइए। दुराग द्वारा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप की बारगाह में एक सहाबी रसूल आए अर्ज करते हैं या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुस्लिम शरीफ की यह हदीसे पाक है। आकर सलाम की बारगाह में जाके अर्ज करते हैं हुजूर मैनू एक ऐसी गल दसो कि फिर मैनू सारी जिंदगी दोबारा सवाल करने की हाजत ना रहे। एक गल दस दौ और वो इन्नी कीमती हो कि फिर सारी जिंदगी मैंने किसी होर को पूछन दी हाज दूसरे सवाल की तलब ना हो। समझो ना कि साड़ी जिंदगी में कितने मसायल ने और रोज कितने सवाल साढ़े सामने आते हैं तो एक ही ऐसी गल कि जिंदे नाल सारे ही मसले मुक जा कहते हजूर मैंने वो दसो कि जिंदे नाल फिर मैं सारी जिंदगी दोबारा सवाल न करना पवे। आका ने सलात सलाम ने फरमाया आमंतु बिल्लाह फस्तकिम फरमाया अल्लाह ते ईमान लाया फिर उन्हें साबित कदम हो जा। इस्तकामत इख्तियार कर ले जो तो अल्लाह ते ईमान लाएगा तो साबित कदम हो जाएगा तो तेरे फिर कदे कोई परेशानी नहीं आएगी तेरे सारे सवालों के जवाब तेन मिलते रहेंगे। ये इस्तकामत है तवज्जो सानू इस चीज़ देनी चाहिए। असी इस्तकामत को बहुत आम लेंगे यानी अभी कहीं फलाना बंदा बड़ा बली बनया फिर पल्ले तो कुछ भी नहीं है तेनों कि पता लग गया तो पल्ले कुछ नहीं है।
बड़ा नेक बनया फिर पल्ले देखो जी तू पल्ला का वेख लिया क्योंकि ये पल्ला तो रब के कोल है ना ये रात तो खुदा के कोल है तो अगर तेरे को आ जाता तो कह तू की कर तो रब है जिसने अपने पास रखे ने तो इंसान ने सोचे भी मेरे पल्ले की है दूसरे का पल्ला वेखन नालों अपना पल्ला वेख्या चंगा है हो सकता है कि अपना पल्ला खाली हो बंदा उन्होंने भर लवे और अगर दूसरों के वेहदे रहा और अपने पल्ले की फिक्र ही पता ही ना चलिया और इवें ही दुनिया को चला गया तो फिर उत्थे तो आदा ही पल्ला काम होना है उत्थे फिर अपनिया ही नेकियां काम होनिया ने दूसरों दी नेकियां फिर वो उन्होंने भी नफा देनगियां वो हर बंदे को दूसरे दिया नेकियां जिहड़ियां ने वो नफा नहीं देंदियां अगर देंदियां ने भी तो वो भी अल्लाह तआला ने एक खास तरीका रख्या है कि जिस दे मुताबिक फिर अल्लाह तआला उन्होंने वो मकाम या अज़मत शान अदा करता है हुज़ूर ग़ौस पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आपको अल्लाह तआला ने 13 उलूम अता फरमाए सन 13 उलूम दे विच आप गुफ्तगू फरमाते सन और एक एक आयत की 40-40 तफसीर बयान कर देते सन अल्लाह ने इन्ना आपको इलम अता फरमाया और इलम की बिना से ही मकाम मिलता है तो इलम ही ना आवे तो इंसान खुद अपनी रहनुमाई नहीं कर सकता इलम है तो इंसान को पता चलता है कि हकीकत क्या है हुज़ूर ग़ौस पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की करामात तो सी बड़िया पढ़ते हाँ या सुनते हाँ अस चाहते हैं कि अज भी उन्होंने करामत जहन हो तो सारे तो वही तो करामत यह है कि 13 उलूम पा गए हैं तुसा भी वही इलम हासिल करो सानू एक ऐत का एक तर्जमा नहीं आता मेरा अपना यह हाल है अब एक आयत का एक तर्जमा भी सही नहीं आता तो साढ़े जड़े हुज़ूर ग़ौस पाक ने वह एक ऐत का 40 दफा 40 मरतबा 40 तफसीरा करने वाले ने फिर सानू भी तो उस इलम के कुछ हिस्सा लेना चाहिए ना यह भी तो उन्हों का फैज ही है कि असी वो इलम हासिल करिए इन्ना कुरान को पढ़िए इन्ना हदीस को पढ़िए इन्ना दीन को सीखिए कि सानू समझ आ जाए चलो 40 तफसीरा ना आन एक तो आनी चाहिए ना तो अगर एक ही आ जाए तो साढ़े वास्ते कोई काफ़ी हो जाएगी और बरकत आ जाएगी हुज़ूर ग़ौस पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दी और अगर असी सिर्फ यही आ गया कि नहीं सिर्फ बरकत लैनी है उन्हां दा असी तरीका या उन्हां दी तालीमात हासिल नहीं करनियां फिर बरकत मुश्किल हो जाती है हुज़ूर ग़ौस पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आप जिहड़े महाफिल ने मजालिस ने उन्हां दा एक कमाल सी उन्हां दे विच लोग गैर मुस्लिम भी आते हैं और इस्लाम कबूल करके जाते साढ़े वादा में वो कमाल तो नहीं बल्कि उसका करोड़वा हिस्सा भी नहीं है लेकिन अल्लाह ने उन्होंने शान अदा की कि 500 के करीब ईसाई और यहूदिया ने उन्होंने 10 के उत्ते इस्लाम कबूल किया है तो अगर असी आज कोशिश करिए कि असा दीन के वास्ते क्या किया है तो फिर पता चलता है कि फिर इस वक्त अभी तक कुछ भी नहीं किया और 1,00,000 के करीब जेड़े चोर ते डाकू ते फासक फाजे जेड़े नाम वरसन उन्होंने आप ने दस ते आके बैत की और तौबा की और मुकामे विलायत पाया है असल तालीमात ने असल तरीकाकार है कि दूसरों से इतराज़ उठा देना ये तो आसान है लेकिन किसी की सलाह करना मुश्किल है तनकीद करना किसी को आखो किसी से कर दे फौरन कर देगा लेकिन अगर आखो कि इनकी सलाह कर तो हर बंदा इसलाह नहीं कर सकता तो कोशिश तनकीद की नहीं होनी चाहिए इसलाह की होनी चाहिए है और अगर थोड़ी बरकत के नाल थोड़ी वजह के नाल अल्लाह किसी की इसलाह फरमा दी तो थानू भी पूरा पूरा अल्लाह नफा अदा करेगा तो कोशिश इस तरह की जी है सानू करनी चाहिए है हुज़ूर ग़ौस पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आपका फरमान आपने फरमाया जिहड़ा बंदा इलम तो बगैर खलवत नशीनी करता है यानी आज कोशिश तो हर बंदे दी कि मैं ही पीर बन जावा मेरे मुरीद हो लोग मेरे अगे पीछे हो लेकिन फरमाया अगर तू इस मकाम को पाना है अल्लाह के कुरम पर जाना है तो सब पहले इल्मे दीन हासिल कर इल्मे दीन हासिल कर फिर मुजाहिदा कर फिर रियाजत कर फिर इबादत कर फिर मकाम पा ताकि फिर तैनू तेरे उस मकाम की कदर होएगी क्योंकि जदों अल्लाह किसी शान अदा कर देता है तो वो फिर दसता नहीं
उसको फिर जाहिर करने की जरूरत नहीं होती कि अल्लाह ने मैनू की शान अदा की है, खुद ही जाहिर हो जाती है। अगर आका अलैहि सलातु सलाम ने इरशाद फरमाया जो अल्लाह किसी बंदे नाल मुहब्बत कर लग पैदा है, बुखारी शरीफ के हदीसे पाक है, अल्लाह जबरील को कहता है तू भी मुहब्बत कर, सारे फरिश्तों को कहता है तुसा भी मुहब्बत करो, मैं भी करना, और फिर कहता है जाके जमीन ते ऐलान कर दे, जमीन की हर शय उनके नाल मुहब्बत करे, और फरमाया कि अल्लाह ताला उनकी मुहब्बत लोगों के दिलों में पा देता है। जिंदी ये शान होवे उन्हें फिर विखाना पैदा है, दसना पैदा है, उन्हें फिर जरूरत ही नहीं रहती, बल्कि उनकी शान खुद जाहिर हो जाती है, खुद ही पहचान हो जाती है, उन्हें वेख के ही इंसान कहता है कि वाकई यार अल्लाह ने इस कुछ ना कुछ जरूर रखा है। तो वो जरा रखा होता है ना अल्लाह की अता होती है, और वो आका अलैहि सलातु सलाम की गुलामी मिलती है। आपने फरमाया कि पहले दीन सिख फिर खलवत नशीन हो, क्योंकि अगर तू बगैर इलम को इबादत करेगा तो तू सवार की बजाय गल बिगाड़ देगा। अगर चलना है इस रस्ते में तो इलम की शरीयत की जो रोशनी है उसको अपने हाथ के पकड़ और फिर रस्ते से चल, ताकि जिथू तेन परेशानी बने अकर इस सलाम सलाम का दीन तेरी रहनुमाई करे। हज़रत अब्बास पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपका फरमान है, आपने इरशाद फरमाया इंसान सब पहले फराइज पूरे कर, अल्लाह के जो फर्ज ने वो पूरे कर, फिर सुन्नत को पूरा कर, फिर मुस्तहबात और फिर नफलों की तरफ जा। यानी एक बंदा फर्ज नमाज नहीं पढ़ता और सारी रात बैठ के जिक्र करता रहता है, अल्लाह किया तो उसने जिक्र है, फर्ज अल्लाह का तरह जिक्र नहीं है, जोर की नमाज पढ़ना फर्ज नहीं, जुम्मा पढ़ना फर्ज नहीं, सब तो बड़ा तो फर्ज है। इसकी मिसाल उलामा इस तरह देते हैं, एक बंदा होवे और उसको बादशाह बुलावे कि तू आके मेरी खिदमत करनी है, वो बंदा आवे और वो कदे किसी वजीर की खिदमत करे, कदे किसी मशीन को चला जाए, कदे किसी मशीन के कोल बैठा होवे, कदे उनके काम करे, बादशाह के नेड़े ही ना आवे, फिर बादशाह खुश होएगा उनके लिए? तो सारिया तो वड्डा बादशाह तो अल्लाह है, तो अल्लाह का सारिया तो वड्डा जो फर्ज है वो क्या है? वो नमाज है। तो सब तो पहले जो काम है वो फराइज ने, उस तो बाद आका अलैहि सलातु सलाम की सुन्नत को अपना और सुनता पढ़, और फिर जो सारे ही ने उन्होंने तरीके को अपना और नफलों को पढ़, मुस्तहबात की तरफ जा, ताकि सब तो पहले तेरा रब राजी होवे, फिर रब का रसूल राजी होवे, फिर नेक बंदे तेरे ते राजी हो जान, फिर अल्लाह की रहमत हो जाएगी। दरबास पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप एक मरतबा आप देखा गया कि आप हरमे काबा विच मौजूद ने, और आपने अपना जरा सर मुबारक है वो पत्थर के उपर रखा हो, और सजदा रेस ने, और अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ कर रहे हैं, और सादी शराजी रहमतुल्लाह ने यह वाकया लिखा है। आप दुआ कर रहे हैं, अर्ज करते हैं ऐ अल्लाह मैं बख्श दे, मेरी खुदावान बख्श दे, मेरे गुनाहों को बख्श दे, और अगर तू इन्ना ही मेरे नाल नाराज़ हो गया है कि मेरे गुनाहों की बख्शिश नहीं हो सकती, फिर जो कयामत का दिन होवे लोग सारे उठन तो मेरिया अखा की रोशनी वापस ला लेना, ताकि मैं तेरे खास बंदियों के सामने शर्मिंदा ना हो। साधी फरमाते ने शर्म रखनी है तो रब की रख, दूसरों की ना रख। इस्लाम के मामले में असं कहने कि यार मुझे शर्म आती है, मैं बुढ़ा बंदा, हूँ मैं नमाज सीखा, हूँ मैं कुरान पढ़ा, हूँ मेरी इन्नी उम्र हो गई है, लोग की आखन गए नमाज पढ़नी नहीं आती, इन कलमा पढ़ने, इन वजू करना ही नहीं आता, तो लोगों की शर्म आप फरमाते ने ना रख, रब की शर्म रख। जब ये दुनिया तू जाएगा तो रब के सामने जो पेश होएगा, अल्लाह ने पूछा तू क्यों नहीं सीखा, फिर उत्थे की आखेगा? ओ शर्मिंदगी अच्छी है या आज की शर्मिंदगी अच्छी है? अल्लाह की शर्मिंदगी भी नहीं है, लेकिन इंसान की एक सोच है। इस वास्ते फरमाया आज ही जो है इस्लाम सिख, और फरमाया गया
जिहड़ी नमाज है आका अलैहि सलातु सलाम दी हदीसे पाक है। आका अलैहि सलातु सलाम ने फरमाया नमाजी ताजर दी तरह है, नमाजी ताजर दी मानद है। अब कोई भी ताजर कदों कामयाब होता है? जदों उनका माल खालस होवे और सारिया तो चंगा होवे, तो फिर ही लोग खरीदते हैं, फिर ही उन्हें नफा हासिल होता है। और अगर माल नाकस होवे और किसी काम का ना हो तो कौन खरीदेगा? मतलब एक बार ही खरीदेगा, दूसरी बार ही कौन देगा? तजारत में तो सारे जानते हो कि गाहकी कितनी औखी है, गाहकी पक्की करना कितनी औखी है। एक बार ही तो बंदा किसी ना किसी तरीके माल वेच ही लेता है, दूसरी बार ही कौन लेता है? फरमाया नमाजी ताजर की मानद है, जब तक वो अपने माल को खालस नहीं करता उसको नफा हासिल नहीं होता। फरमाया जो नमाज का खालस करना है वो अल्लाह के फराइज अदा करना है। जो तू नमाज पढ़ेगा सब तो पहले फराइज अदा कर, फिर सुंदा पढ़, फिर नफल पढ़, फिर जिक्र जिक्र असकार कर, और तेरा माल खालस हो गया है और तेन सिर्फ नफा ही नफा हासिल करेगा। दुआ करो अल्लाह ताला अपनी तौफीक अता फरमाए। दुआ करता हूं मैं अपने हम अल्लाह को।